एक छोटे से अकेले गांव में पहाड़ों के दरमियान एक लड़का रहता था जिसका नाम रफी था। रफी की नरम दिल की वजह से इसे जाना जाता था, लेकिन वो उदास रहता था क्योंकि इसके पास खेलने के लिए कोई दोस्त नहीं था। हर रोज वो दूसरे बच्चों को साथ खेलते देखता और चाहता कि वो भी उनके साथ शामिल हो। रफी ने सादा कपड़े पहने हुए थे और हमेशा अपने चेहरे पर एक मेहरबान मुस्कुराहट होती थी। एक दिन अचानक एक तूफान गांव पर आ गया। बारिश तेज होकर गिरी और हुआ की तेज आवाजें सुनाई देने लगे। रफी एक बड़े दरख्त के नीचे पनाह लेता है। जैसे ही वो तूफान के गुजरने का इंतजार कर रहा था, इसने एक छोटे कुत्ते को देखा जो बारिश में कांप रहा था, पनाह तलाश करने की कोशिश कर रहा था। रफी के दिल में मेहरबानी की लहर उठी और उसने कुत्ते की मदद करने का फैसला किया। रफी एहतियात से कुत्ते के करीब गया जो डरा हुआ और भूखा नजर आता था। इसने अपनी मफलर उतार कर कुत्ते के गिर्द लपेट दिया ताकि इसे गर्म रख सके। फिर इसने अपने कुछ नाश्ता कुत्ते के साथ शेयर किए। कुत्ता अपनी दम हिलाने लगा और रफी की तरफ शुक्रगुजार निगाहों से देखने लगा। रफी ने अपने दिल में एक खुशी महसूस की। इसे एहसास हुआ कि इसने एक नया दोस्त बना लिया है। आखिरकार जैसे ही तूफान गुजर गया, सूरज बादलों में से निकल आया और आसमान में एक खूबसूरत कौस कज़ा नजर आने लगी। रफी और कुत्ता मिलकर गांव की तरफ चल पड़े। दूसरे बच्चों ने रफी को कुत्ते के साथ देखा और दिलचस्पी जाहिर की। उन्होंने इससे पूछा, क्या हम आपके कुत्ते के साथ खेल सकते हैं? रफी ने खुशी खुशी हाँ कहा और जल्द ही तमाम बच्चे जमा हो गए। वो सब मिलकर कुत्ते के साथ खेलने लगे, हंसते और मजे करते। रफी ने महसूस किया कि मेहरबानी नई दोस्तियों के दरवाजे खोल सकती है। इस दिन से न सिर्फ इसके पास कुत्ता था बल्कि एक दोस्तों का गिरोह भी था जो उसके साथ खेलना पसंद करता था। ये कहानी हमें ये सबक देती है कि मेहरबानी से नई दोस्तियों की बुनियाद रखी जा सकती है। कभी कभी एक छोटा सा अमल दूसरे लोगों की जिंदगियों में बड़ी तब्दीली ला सकता है।